स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर मैथ्स पीरियड। लेट्स स्टार्ट अवर चैप्टर दैट इज मल्टीप्लिकेशन। रिमेनिंग चैप्टर चैप्टर नंबर 12 मल्टीप्लिकेशन। ओके, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न मल्टीप्लिकेशन बाय वर्टिकल अरेंजमेंट। मल्टीप्लिकेशन बाय वर्टिकल अरेंजमेंट, द एग्जाम्पल इज दैट मल्टीप्लाई 34 मल्टीप्लाई 2। क्या है मल्टीप्लाई 34 मल्टीप्लाई 2? सो यू राइट लाइक दिस, ड्रॉ द कॉलम्स लाइक दिस एंड राइट डाउन यूनिट सेंटेंस 34। ये जो 34 है वी कॉल दिस मल्टीप्लिकेंट एंड 2 इज अ मल्टीप्लाई। 34 मल्टीप्लाई 2, हियर 34 इज अ मल्टीप्लिकेंट एंड 2 इज कॉल्ड अ मल्टीप्लायर। And whatever your answer got, whatever answer you got, that is called the product. Okay, how to multiply this? Look here, you must write like this: 3, 4, 34 multiply 2. Okay, first you multiply 4 unit by 2 unit. First units multiply units. 4 unit multiply 2. That is 4 2 is 8. ओके, आफ्टर दैट मल्टीप्लाई 3 10s बाय 2। देखो पहले 2 मल्टीप्लाई 4 किया, 2 4 8, देन मल्टीप्लाई 3 बाय 2, देन 3 2 6। अंडरस्टैंड, फर्स्ट मल्टीप्लाई 4 यूनिट बाय 2, सो यू गॉट आंसर 8 यूनिट्स राइट हियर इन यूनिट प्लेस, देन मल्टीप्लाई 3 बाय 2, दैट इज 2 3 6, सो योर आंसर इज 68। So this is called a product. Okay, now solve this one problem. This one homework hai ye. Multiply this 32 multiply 3. Here 32 is a multiplicand and 3 is a multiplier. Okay, this is a multiplicand and this is multiplier. Now first multiply 2 units by 3. 3 2 6. First multiply this, then 3 10s multiply 3, that is 3 3 9. Understand? So this is the product. What do you got answer? The answer is called the product. इसको क्या बोलते हैं? Product, PRODUCT, product. Okay. So for this multiplication you must learn the tables. अगर tables आपको आते हैं तो आपको multiplication very easy लगेगा. Okay, it's very when you know the tables. Okay, now this one, 23 multiply 2. 23 is a multiplicand and 2 is the multiplier. First multiply 3 units by 2. 3 2 is a 6. ये मल्टीप्लाई हुआ फर्स्ट, देन यूनिट्स 2 यूनिट्स मल्टीप्लाई 2, 2 2 जा 4, दैट इज 46 इज द प्रोडक्ट। अंडरस्टैंड, नेक्स्ट वन इज 42 मल्टीप्लाई 2। हियर 42 इज द मल्टीप्लिकेंट एंड 2 इज द मल्टीप्लायर। ओके, वंस अगेन 2 यूनिट्स मल्टीप्लाई 2, दैट इज 2 2 जा 4 and 4 multiply 2, that is 4 tens multiply 2, that is 4 2 is 8. Okay, now this one 13 multiply 3. Here 13 is a multiplicand and 3 is a multiplier. 3 3 is 9, 3 1 is 3. Here again 24 multiply 1. 24 is a multiplicand and 1 is a multiplier. Okay, so 4 1s are 4 and 2 1s are 2. Understand? Easy hai multiplication. Now we are going to learn how to solve the multiplication by carrying over. Okay, abhi ye small tha, easy tha, it's very easy hai na, yahan pe carry nahi kiya tha kuch bhi, humne सिंपल सा मल्टीप्लिकेशन था, इट्स वेरी इजी।
ओके अगर कैरिंग ओवर का है तो हाउ यू सॉल्व दिस कैरिंग ओवर मल्टीप्लीकेशन. फॉर एग्जाम्पल दिस वन 17 मल्टीप्लाई 5. 17 इज अ मल्टीप्लीकेंट एंड 5 इज अ मल्टीप्लायर. लुक हियर, फर्स्ट मल्टीप्लाई दिस टू 7 यूनिट्स मल्टीप्लाई 5. आपको 7 का टेबल आता है या 5 का, तो 5 सेवन जार थर्टी फाइव है ना. हियर आंसर इज 3 5 35. 7 5 जार 35, 3 यूनिट्स एंड 3 टेंस 5 यूनिट्स. 35 मीन्स वॉट? 3 यूनिट्स एंड 5. 35 मीन्स 5 यूनिट्स एंड 3 टेंस 35. ओके सो राइट हियर 33 5 35. ओके 7 5 जार 35. सो राइट 5 यूनिट्स एंड 3 टेंस. So write 5 here and carry the 3 units on the tens, 3 tens on the tens column. Okay, then 5 ones are 5 plus 3, जो भी आपका ऊपर carry किया है उसको आपको इसमें add करना है. Okay, understand? And so that is 5 ones are 5 plus 3, that is 8. Okay, once again I am explaining you this one. First multiply 7 units by 5, that is 35. Answer is 35. 35 mein 3 is 10, 3 tens and 5 units. Okay, write 5 units below the line in the unit columns. Okay, and 3 tens at the top in the tens column. Okay. Now multiply 1 units by 5, that is 5 ones are 5. Okay, then 5 ones are 5 plus 3 tens, 5 tens plus 3 tens, that is 8 tens. Now write 8 below the line in the tens column and okay 8 in the tens column. Understand? Samajh mein aaya? Okay, now this one, this is also easy. 23 multiply 4. 23 is the multiplicand and 4 is a multiplier. Now 3 fours are 12. You know 3 fours are 12. 3 units multiply 4. That is 12 aya. Answer kitna aya? 12. Okay. Write 12, 1 to 12 na. So write 2 units below the line in the unit column and 1 tens at the top in the tens column. Okay, 3 fours are 12, na? So write 2 below the line in the unit column and 1 tens at the top in the tens column. Abhi now 4 twos are 4 twos are matlab 2 tens multiply 4, 4 twos are 8, 8 tens plus 1 tens, 8 and 1, 9. Your answer is, product is 92. Okay. Now this one, 38 multiply 2. 38 multiplicand, 2 multiplier. Now multiply 8 unit by 2. 8 twos are 16. Okay. 8 twos are 1, 6, 16. 1, 6, 16 matlab 1 tens 6 unit. Okay. So where you write 6? Write 6 units in the line in the unit column, units column, and 1 tens at the top in the tens column. Okay, now multiply 3 tens by 2, that is 3 twos are 6, that is 6 unit plus 1, that is 7. 6 tens multiply plus 1 ten, 3 twos are 6, 6 tens plus 1 ten, that is 7. आपको इनका जो आंसर आएगा उसमें 1 ऐड करके, इधर जो आता है ना वो ऐड करके यहाँ पे लिखना है. अंडरस्टैंड? नाउ दिस वन 26 मल्टीप्लाई 3. 26 इज द मल्टीप्लिकेंट, 3 इज अ मल्टीप्लायर. ओके सो 6 यूनिट्स मल्टीप्लाई 3. 6 थ्री जा 18. 1 8 18. 1 हियर
right? 6 8 unit below the line in the unit column and 1 tens at the top in the tens column. Okay, now multiply 2 tens multiply 3, that is 2 threes are 6. 6 tens plus 1 tens, that is 7 tens. Your answer is 78, that is product is 78. ये जो नीचे वाले आंसर आपको आता है उसको बोलते हैं प्रोडक्ट. ये phi को क्या बोलते हैं? दिस phi इज कॉल्ड द मल्टीप्लायर. एंड ये ऊपर वाला नंबर है इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेंट. रिमेंबर प्लिकेंट, ये याद रखो तुम लोग. आंसर आएगा, ये जो आंसर है उसको मल्टीप्लाई प्रोडक्ट बोलते हैं. दिस वन इज मल्टीप्लिकेंट, दिस वन इज मल्टीप्लायर, नीचे वाला लाइन एंड प्रोडक्ट. लास्ट आंसर जो आता है उसको बोलते हैं प्रोडक्ट. नाउ लास्ट वन इज रिमेनिंग 12 मल्टीप्लाई 6, दैट इज 12 इज अ मल्टीप्लिकेंट, 6 इज अ मल्टीप्लायर. ओके, नाउ मल्टीप्लाई 2 यूनिट्स बाय 6, 2 6 आर 12, 1 2 12, 12 मतलब 1 टेंस 2 यूनिट्स. सो राइट 2 यूनिट्स बिलो द लाइन इन द यूनिट कॉलम एंड 1 टेंस एट द टॉप इन द टेंस कॉलम. उसके बाद 6 वन जर 6 मतलब 6 टेंस मल्टीप्लाई 1 10, 6 एंड 1 7 टेंस, दैट इज 72. योर आंसर इज 72. ओके, अंडरस्टैंड, समझ में आया सबको? अभी दिस वन इज ऑल्सो वेरी इजी. हियर वंस अगेन मल्टीप्लाई 53 मल्टीप्लाई 6 है, यहाँ पे 3 कॉलम्स है, यूनिट टेंस एंड हंड्रेड्स. ओके, सो राइट लुक हियर, 6 3 यूनिट्स मल्टीप्लाई 6, 3 6 आर 18, 1 8 18. ओके, सो राइट 1 टेंस 8 यूनिट्स, राइट 8 यूनिट्स बिलो द लाइन इन द यूनिट कॉलम एंड 1 टेंस एट द टॉप इन द टेंस कॉलम. नाउ अगेन मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 6, नाउ 5 6 आर 30. ओके, 5 6 आर 30, 30 प्लस 1, 30 टेंस प्लस 1 टेंस, दैट इज 31. सो अगेन 31. ओके, अंडरस्टैंड? या फिर डोंट राइट हियर, राइट हियर 31, 31, 31, अंडरस्टैंड? ओके, यहाँ पे किसे वन ही डिजिट नंबर्स आता था तो हम लोग ने यहाँ पे लिखा टेंस कॉलम, इधर टू डिजिट नंबर रहता है, दैट्स व्हाई यू हैव टू मेक वन अनदर कॉलम, दैट इज 100 प्लस 100 कॉलम. हियर अगेन 4 मल्टीप्लाई 8, 4 8 आर 32, वॉट 32. ओके, राइट 2 3 टेंस 2 यूनिट्स, 32 मीन्स 3 टेंस 2 यूनिट्स, राइट 2 बिलो द लाइन इन द यूनिट्स कॉलम एंड 3 एट द टॉप इन द टेंस कॉलम. देन 8 थ्री जार 24 प्लस 3 टेंस 24 25 26 27. ओके, अंडरस्टैंड? नाउ दिस वन 7 टू जार 14, 14. आफ्टर दैट 7 सिक्स आर 42 प्लस 1 43. ओके, नाउ दिस वन 7 फोर जार 28, 28 4 फोर जार 16, 16 प्लस 2 17 18, 18. ओके, यहाँ पे आपको 3 कॉलम्स बनाना पड़ेंगे, यूनिट टेंस एंड हंड्रेड्स, यहाँ पे 2 कॉलम्स. अंडरस्टैंड? इजी है, डू दिस रिमेनिंग इन योर नोटबुक. चलो ये भी मैं बताती हूँ आपको, 7 जा 49, 49 49, 7 9 जा 63 64 65 66 67, 8 5 जा 40 फिर से 8 5 जा 40 प्लस 4 44,
Here 8 threes are 24, 24. 5 threes are 15, 16, 17. 17. Here 6 nines are 54. 9 twos are 18. 18 plus 5, 18, 19, 20, 21, 22, 23. ओके अंडरस्टैंड. बट इफ आपको अगर टेबल्स आते हैं तो ही मल्टीप्लिकेशन और डिवाइडेशन आपको इजी रहेगा. सो फर्स्ट लर्न द टेबल्स, ओके, एंड देन सॉल्व दिस सम्स. कंप्लीट योर वर्कबुक, प्रैक्टिस इट इन योर नोटबुक ऑल्सो एंड सेंड मी. ओके, बाय.